आजकल सर्दियों का मौसम है। सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम खांसी के केसेस बढ़ जाते हैं। इसकी बुनियादी वजह ये है कि ठंड की वजह से जो आपका नाक है उसका जो टेम्परेचर दर्जा हरारत है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से जो जरासीम जो वायरसेस जिसकी वजह से नज़ला ज़ुकाम खांसी होता है उनकी ग्रोथ बढ़ जाती है। तो इसलिए जो नज़ला खांसी ज़ुकाम है वो सर्दियों में आम हो जाता है। अब इससे बचाव कैसे मुमकिन है? एक तो हम सर्दियों में हाथ बहुत कम धोते हैं। अगर खुदा न खास्ता किसी को हो जाए तो वो अपने हाथ बार बार धोए और किसी दूसरे ऐसे शख्स से हाथ ना मिलाए, वरना उसको भी जरासीम मुंतकिल हो जाएंगे और उसको भी नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाए। और अगर नज़ला ज़ुकाम खांसी के बाद आपको सर्दी और कभी के साथ बुखार हो रहा है और सांस में दुश्वारी है तो आप डॉक्टर से लाजमी रजू करें।